सो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप बढ़िया होंगे। सो गाइस, अभी हमारे सामने एक चीज़ हम दिखा रहे हैं। सो गाइस, देख सकते हैं हमारे सामने ये स्किन ग्लो पाउडर है जो कि एलजी कंपनी का है। ये चीज़ है फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का टब क्लीनर। देख सकते हैं बहुत से कस्टमर का क्लेम आता है जो बोलते हैं हमारा फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन टब बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। तो ये चीज़ आप पाउडर लीजिए, एक पैकेट में आधा करके एक मग में घोल के वॉश टब में चला दीजिए और उसके बाद में उसको 15-20 मिनट के लिए चलाने के बाद उसको पानी डाल के स्पिन कर दीजिए। आपका टब क्लीन हो जाएगा। और ये एलजी कंपनी का है। और देख सकते हैं ये 5-20 का पैकेट है। हमारे पास बहुत सारे हैं।